بسم الله الرحمن الرحيم عن انس رضي الله تعالى عنه ان رجلا قال يا رسول الله اني احب هذه الصوره قل هو الله احد قال ان حبها ادخلك الجنه او كما قال عليه الصلاه والسلام حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے وہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک آدمی نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول میں سورہ اخلاص سے بہت محبت کرتا ہوں یعنی قل ہو اللہ احد سورت سے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان حب ادخلك الجنہ کہ اس کی محبت تجھے جنت میں داخل کر دے گی. سورہ اخلاص جس کو ایک دوسری روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ثلث القرآن فرمایا کہ تین مرتبہ سورہ اخلاص یہ پورے قرآن کریم کا ثواب ہے، ایک مرتبہ پڑھنا یہ ایک ثلث قرآن ہے. معاویہ ابن حرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی گزرے ہیں، جب ان کا انتقال ہوا تو آپ نے دیکھا کہ فرشتے ان کے جنازے میں آئے ہیں اور حضرت جبریل علیہ السلام نے ایک پر مار کے جہاں جنازہ ان کا پڑھانا تھا اس جگہ کو لیول بھی کر دیا، صاف بھی کر دیا. تو فرمایا اللہ کے نبی نے کہ آپ کو میرے اس صحابی سے بہت محبت ہے. فرمایا جی. فرمایا کیوں؟ کہا کہ ان سے اللہ محبت کرتا ہے اور اللہ ان سے اس لیے محبت کرتا ہے کہ آپ کے صحابی کو سورہ اخلاص سے بڑی محبت تھی، قل و اللہ احد سورت سے. اسی طرح اس کے بے شمار فضائل ہیں. جو شخص صبح کو فجر کے بعد سورہ اخلاص 12 مرتبہ پڑھ لے گا اللہ تعالیٰ اسے شیطان کے فتنے سے محفوظ فرمائیں گے. جو شخص ہر نماز کے بعد سورہ اخلاص 11 بار پڑھے گا بس اس کے جنت کے جانے کا فیصلہ اللہ کے یہاں ہو جاتا ہے. تو ہر نماز کے بعد سورہ اخلاص پڑھنا 11 بار یہ ایک الگ فضیلت ہے، فجر کے بعد 12 بار پڑھنا یہ ایک الگ فضیلت ہے، اور ویسے ہی سورہ اخلاص پڑھتے رہنا یہ ایک الگ فضیلت ہے، کیونکہ اس میں اللہ کی توحید ہے اور اللہ رب العزت کی بڑائی ہے، اللہ تعالیٰ کا تعارف ہے. تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی سے فرمایا کہ یہ سورہ اخلاص کی محبت تجھے جو ہے وہ جنت میں لے جائے گی. آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ بقرہ کی آخری جو دو آیات ہیں ان کی فضیلت بتلائی، اور ابو مسعود بدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے رامی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قرأ بالآیتین من آخر سورة البقرة فی لیلۃ کفتاہ، کہ آپ نے فرمایا کہ جو آخری دو آیتوں کو سورہ بقرہ کی پڑھ لے، یہ آمن الرسول سے شروع ہوتی ہے، تو یہ پوری رات اس کے لیے یہ دو آیتیں پڑھنا یہ کافی ہو جائیں گی. اب کس چیز سے کافی ہوں گی؟ تو محدثین نے لکھا ہے کہ کئی باتوں کے لیے یہ اس سورہ بقرہ کی آخری دو آیتیں اس کے لیے کافی ہوں گی. ایک تو یہ کہ شیطان سے حفاظت کے لیے کافی ہو جائیں گی. دوسرا مطلب یہ کہ جو اور ذکر اذکار اگر کوئی آدمی نہ کر سکے، سستی ہو رہی ہے، نیند آ رہی ہے، آپ کو پتہ ہے میں نے سورہ ملک بھی پڑھنی ہوتی ہے، یہ بھی پڑھنا ہوتا ہے، وہ بھی، لیکن اب سستی آ رہی ہے تو جلدی سے یہ آخری دو آیتیں پڑھ لے تو یہ اس کے سارے وظائف کی طرف سے کافی ہو جائیں گی. اور تیسرا قول یہ ہے کہ یہ پوری رات کی عبادت کے لیے کافی ہو جائے گی. اور چوتھا قول یہ ہے کہ شیطان کے جتنے بھی سرکش قسم کے شیاطین ہیں ان سے حفاظت کے لیے جو ہے یہ سورت کافی ہو جائے گی. تو یہ آخری دو آیتیں سورہ بقرہ کی یہ اتنی فضیلت رکھتی ہیں.
آمن الرسول کی ہم اگر یاد کر لیں تو کوئی مشکل تو نہیں ہے. دیکھیں بھائی, انسان اور جانور میں فرق ہے, اور انسانوں میں بھی مسلمان اور کافر میں فرق ہے. جانور کیا ہے, اس کو کوئی چارہ ملے وہ فوراً ادھر ادھر سے شروع ہو جاتا ہے, نہ اسے پتہ ہے بیٹھ کے کھانا ہے, بسم اللہ پڑھنی ہے, کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. نیند آ گئی, ادھر سر رکھا اور جانور صاحب سو گئے. واش روم تو اس کے یہاں ہے ہی نہیں, بس ادھر ہی کھڑے کھڑے جو ہے اس نے پیشاب کر لیا, نہ اس کی ٹانگوں پہ لگ رہا ہے اس کو پرواہ, نہ کچھ ہے. یہ ہم نے فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے انسان بننا ہے یا جانور بننا ہے. کہ جانور جسے پتہ ہی نہیں, آتا ہے بس کھا گیا اور بس اس کے بعد جناب اپنے بولو براز کر لیا, نہ کوئی پاکی کا پتہ نہ تو مسلمان, خاص کر انسانوں میں بھی پھر مسلمان اور کافر اور جانور میں پھر فرق ہے. کہ ہمیں آداب سکھائیں, کھاتے ہوئے اس طرح کھانا ہے, بسم اللہ کر کے کھانا ہے, دائیں ہاتھ سے کھانا ہے, سوتے ہوئے یہ سورتیں پڑھنی ہیں, سوتے ہوئے یہ جو ہے وہ اعمال کرنے ہیں. بیت الخلاء جا رہے ہوں تو اپنے کپڑوں اپنے جسم کو ناپاکی سے بچانا ہے. ہم آئے فیس بک دیکھتے دیکھتے اور جناب بس اس لیے دیکھ رہے ہیں کہ نیند آ جائے, اور دیکھتے دیکھتے اسی طرح سو گئے. اور پھر جو ہے وہ کہتے ہیں مولوی صاحب میں نے یہ ڈراؤنا خواب دیکھا, اور یہ تو پوری رات اگر فیس بک تو تمہیں کیا شیخ عبد القادر جیلانی ہمیں خواب میں نظر آئیں گے کیا, یا ہمیں جنید بغدادی, پھر تو یہ انٹیاں ہی نظر آئیں گی, انٹے ہی نظر آئیں گے. جو چیز دیکھ رہے ہو وہی آدمی کو نظر آئے گا. کیونکہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ انسان جس طرح زندگی گزارتا ہے اس کی موت اسی طرح کی آتی ہے. جن مصروفیات میں اس کی زندگی ہوتی ہے اسی مصروفیات میں وہ دنیا سے جاتا ہے. ہمارے مولانا یوسف کاندھیلوی رحمۃ اللہ علیہ ساری زندگی لوگوں کو بیان کرتے رہے, اور یہ ہوا کہ ادھر بیان سے اسٹیج سے ہٹے اور ادھر دنیا سے چلے گئے. ہمارے مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ ساری زندگی تخصص فتویٰ مسائل بتانا اس پر, وہ کہتے ہیں کہ آدھا فتویٰ لکھا ہوا تھا آدھا رہتا تھا اور سینے پر پرچہ ہے, اور اسی طرح انتقال کر گئے. جیسے موت زندگی گزارتا ہے آدمی ویسے ہی پھر موت بھی آتی ہے. تو نیند اسے بھی حدیث میں موت کہا گیا ہے, موت کی بہن کہا گیا ہے. اور دوسری جگہ اللہ یتوفی الانفس حین موتہا والتی لم تمت فی منامہا, تو یہاں بھی نیند کو موت کہا. اور نیند کی جو دعا ہے اس میں بھی اللہ کے نبی نے کیا بتلایا, اللہم بسمک اموت و احیا, کہ اللہ کا نام لے کے مر رہا ہوں, اللہ کا نام لے کے زندہ ہوں گا. تو نیند بھی ایک طرح کی موت ہے, انسان کو نہیں پتہ ہوتا کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. تو جس حالت پر انسان دن بھر گزارے گا تو پھر خوابوں میں بھی وہی چیزیں اس کو جو ہے وہ نظر آئیں گی, پھر اس کی نیند بھی اسی حالت پہ ہوگی. اس لیے چند باتوں کا اگر ہم خیال رکھ لیں تو انشاءاللہ یہ نیند, یہ سونا ہمارا سونا بن جائے گا, قیمتی بن جائے گا, وہ سنت کے مطابق ہو جائے. کوشش ہو وضو کر کے سوئے, دائیں کروٹ پہ سوئیں, بستر جھاڑ کے سوئیں, یہ آیتیں دو سورہ بقرہ کی پڑھ کے سوئیں, آیت الکرسی پڑھ کے سوئیں, شیطان سے انسان حفاظت میں رہتا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زکوٰۃ کے مال پر جو ہے وہ پہرے کے لیے مقرر فرمایا تھا, تو ایک رات انہوں نے دیکھا ایک شخص آیا اور گندم بھر رہا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس کو پکڑ لیا. اب جب پکڑا تو وہ کہنے لگا, بھائی میں چوری نہیں کر رہا, میں بہت مجبور ہوں اور یہ ہوں, میں بہت مسکین ہوں, میرے بچے بھوکے ہیں اور یہ اور وہ. تو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے ترس کھا کے چھوڑ دیا. صبح کو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابو ہریرہ وہ رات کے تمہارے قیدی کا کیا قصہ ہے؟ تو سمجھ گئے کہ اللہ نے بذریعہ وحی بتلا دیا. اللہ کے نبی وہ یوں کر رہا تھا, میں نے پکڑا اور اس نے کہا کہ میں تو مجبور ہوں تو میں نے ترس کھا کے چھوڑ دیا. فرمایا وہ جھوٹ بولتا ہے, اب وہ دوبارہ آئے گا. چنانچہ دوبارہ دوسرے دن بھی آیا اور پھر اس نے یہی باتیں کی, تو ابو ہریرہ جناب کو پھر ترس آ گیا اور پھر چھوڑ دیا. آپ نے پھر دوسرے دن ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے فرمایا, تمہارے قیدی والا کیا معاملہ ہوا, تمہارے اپنے قیدی کی سناؤ.
तो उन्होंने फरमाया कि अल्लाह के नबी फिर पकड़ा, लेकिन उसने इस तरह कहा मुझे तरस आ गया, छोड़ दिया। फरमाया वो झूठ बोलता है, रात को फिर आएगा। तीसरे दिन आया तो अबू हुरैरा ने पकड़ लिया, कहा अब तो नहीं छोड़ता हूँ। उसने बड़ी मिन्नत की, कहा नहीं तू झूठ बोलता है, कोई तू गरीब नहीं है, कोई मिस्कीन नहीं है। उसने कहा अबू हुरैरा मैं तुम्हें ऐसे कलिमात सिखा दूँ तो क्या ख्याल है फिर छोड़ दोगे? और वो ये कि जो शख्स आयतल कुर्सी पढ़ लेता है रात को सोते हुए, तो सुबह तक अल्लाह ताला उसके लिए एक फरिश्ता मुकर्रर करता है जो आयतल कुर्सी पढ़ने वाले की हिफाजत में लगा रहता है। तो अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु को जब उसने कलिमात ये बताए तो छोड़ दिया। तो आप सल्लम ने तीसरे दिन फिर पूछा, हाँ जी, अल्लाह के नबी उसने ये बातें की हैं। आपने फरमाया कि इन्नहु कद सदक़ा व हुव कज़ूबुन, बात तो उसने सच्ची की है लेकिन है वो झूठा। कभी कभी झूठा आदमी भी बात सच्ची कर ले तो इसका ये मतलब नहीं होता कि वो बंदा सच्चा है। बात क्या सच्ची की और क्या झूठ, झूठ तो ये कि जो कह रहा है मैं मिस्कीन हूँ गरीब हूँ, ये झूठ बोला है। लेकिन जो ये बात करके गया है कि आयतल कुर्सी जो पढ़ ले तो फरिश्ता उसके लिए अल्लाह ताला की तरफ से मुकर्रर होता है जो पूरी रात उसकी हिफाजत करता है, ये बात उसने सच की। और फरमाया अबू हुरैरा तुम्हें पता है तीन दिन जिससे तुम मिलते रहे कौन था? वो शैतान था। तो उसने खुद जो है वो अपने से बचने का अमल जो है अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु को बतलाया है। अब देखें, एक बात मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूँ कि हमारा सबसे बड़ा दुश्मन शैतान है। अच्छा, वो दुश्मन ऐसा है कि हमें नज़र नहीं आता। अब जब हमें वो नज़र नहीं आता तो अब ज़रूरत किस बात की है कि हम उस ज़ात की पनाह में आए जिसको शैतान नज़र आता है। और वो ज़ात कौन है? वो अल्लाह की ज़ात है। कि अल्लाह ताला को शैतान नज़र आता है, हमें नज़र नहीं आता। पता नहीं कहाँ से आ जाए, किस तरफ से आ जाए, किस रूप में आ जाए। तो इसलिए हम उसकी पनाह में आए जिसको नज़र आता है और वो अल्लाह की ज़ात है। इसीलिए आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम ये वजीफा बतलाया। और एक बात ये याद रखें, तलबीस इब्लीस के नाम से इब्ने जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने एक किताब लिखी है जिसमें उन्होंने शैतान किस किस रूप में आता है और किन पर किस रूप में, मजदूरों पर किस रूप में आता है, तलबा पर किस रूप में आता है, मौलवियों पे वो किस रूप में आता है, ताजरों पे वो किस तरह फंदे डालता है और सूफियों पे वो कैसे, ये सारी उन्होंने बहुत ज़बरदस्त चीज़ें लिखी हैं। अगर हम तलबीस इब्लीस किताब पढ़ें तो हमें पता चलेगा कि शैतान किस किस रूप में और किस तरह आता है और बड़ा ठंडे तरीके से काम करता है, जल्दबाज भी नहीं है इतना। वो कहता है अभी ज़रा इसको मज़े लेने दो, उसके बाद फिर। जैसे एक बुज़ुर्ग थे, उनके पूरे मोहल्ले में कोई बंदा मिला नहीं, और एक दो भाई थे, उन्होंने सफ़र पे जाना था और कहने लगे यार हमारी जवान बहन है, इसको किसके हवाले करके जाएं? तो एक बुज़ुर्ग को कह दिया कि जी आप जो है ना हमारी इस बहन की ज़रा ख्याल करें, ये घर पे रहा करेगी, खाने वाने का अगर आप पूछ लिया करें। उन्होंने कहा कोई बात नहीं। अब वो कुछ दिन तक उन्हें खाना दरवाजे के बाहर रख के खटखटा के चले जाते, वो ले जाती। अब शैतान ने एक दिन कहा उनके दिल में कि जनाब यार अल्लाह की बंदी है, अकेली रहती है और बोर होती होगी, आप कम से कम हाल अहवाल तो पूछ लिया करें। अब दरवाजे पे खड़े होके पूछ लेते, और जी खैरियत से हैं? वो कहती हाँ जी ठीक हूँ। ये कुछ दिन वो इस तरह आया और फिर जनाब कुछ दिन बाद उसने कहा कि भाई बाहर खड़े खड़े जाते हो, कितनी बेमुरवती की बात है, आप नज़र नीचे कर लिया करें, सिर्फ अंदर जाकर उससे पूछ लिया करो, बेचारी अकेली होती है, कोई उसका पुरासाने हाल नहीं है। वो अंदर भी चले गए, फिर कुछ दिन बाद करीब बैठने भी लग गए और फिर कुछ दिन बाद गुनाह भी हो गया। तो पहले हमने कोई ठेका लिया हुआ है किसी गैर महरम की दिलजोई का? इंसान ये सोचे ना अगर कि हमने किसी गैर महरम की दिलजोई का ठेका लिया हुआ है कि जनाब इसकी दिल जो नहीं होती नहीं हो, हमने अपनी आखिरत को क्यों ख़राब करना है, हम अपनी आखिरत को क्यों ख़राब करें? इसलिए वो इस तरह स्टेप बाय स्टेप आता है।
और हमें पता ही नहीं चलता। हमारे एक दोस्त हैं, वो मैंने एक दिन देखा कि डब्बू खेल रहा है और वो पैसे लगते हैं जिस पे, ये भाई ये क्या? कहते असल में ये लड़के ना, हमने इनको ज़रा मस्जिद में लाना होता है, तो मैंने कहा थोड़ा इनके साथ घुल मिल जाऊँ, और फिर जनाब अब ज़रा दूर दूर रहेंगे ना तो फिर काम नहीं बनेगा। और फिर मैंने कहा कि थोड़ा इनके साथ घुल मिल जाऊँ। ये भाई शरीयत ने एक हद मुकर्रर की है, उस हद में रहते हुए आपने लोगों को दीन की फिक्र करनी है। ये नहीं है कि उसके किसी काम के अंदर शरीक होकर फिर आप वो जुआ चल रहा है और फिर आप कहें कि जनाब मैं वहाँ पर ये जुआ खेल रहा हूँ। एक तो है वैसे डब्बू कोई अपने घर में खेल रहा है वो अलग मसला है, लेकिन ये जो बाहर होता है ये तो पैसों के साथ होता है, जो हारा वो पैसे देगा। और फिर ये हुआ कि मैंने उस साहब को देखा कि कुछ दिन बाद खुद ही डब्बू बन गए, नमाजों में गायब, नमाजें गायब। तो भाई हमें थोड़ी शरीयत ने कहा हुआ है कि आप इस तरह करें। ये बहुत सारे जो होते हैं ना हमारे सूफी टाइप के, ये इस तरह गुमराह होते हैं। कॉलेजों में भी कोई लड़की होगी, अब तो कोई एजुकेशन है नहीं, नहीं बाजी को थोड़ा असल में मैं थोड़ी बातचीत चलेगी तो तब पर्दे की दावत दूंगा ना। भाई तू पहले ये बता, तू बायजीद बस्तामी है क्या? तू जुनेद बगदादी है क्या? हम किस भरोसे पे ये कर रहे हैं? हुदूद में रहकर हो। आदमी कोई दीनी लिटरेचर दे देता है कोई, ये नहीं जरा करीब रहकर जरा ये जरा चले आज होटल में चाय भी पी लेना, इस बहाने जरा मैं इसे दीन की दावत दे दूंगा। भाई ऐसा हमारे पास इस तरह के जो है ना, अभी हम अपना ईमान बचा लें तो बड़ी बात है। इसलिए जहां खतरा हो, ये इसलिए कुरान ने क्या कहा, ये नहीं कहा कि जिना ना करो, का वला तकरबुस जिना, जिना के करीब भी ना जाना। और करीब क्या है? किसी गैर महरम से बिला जरूरत बात करना, उससे गुफ्तगू करना, उसको देखना, ये करीब जाने वाले काम है। इसलिए शैतान के चालें बड़ी अजीब हैं। तो जो शख्स ये सूरह गाफिर की शुरू की जो आयत है ना, हामीम तंजीलुल किताबी मिन अल्लाहिल अज़ीज़िल अलीम غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا اله الا هو اليه المصير, जो ये हर नमाज के बाद तीन बार पढ़ लेगा, अल्लाह ताला उसे ऐसी बसीरत देंगे कि शैतान जिस रूप में भी आएगा इसे पता चल जाएगा ये शैतान है। अल्लाह ताला हमें शैतान के फितने से बचाए। तो मैं ये अर्ज कर रहा हूँ, ये हमें नज़र नहीं आता तो उसकी पनाह में आए जिसको नज़र आता और वो अल्लाह की ज़ात है। अब होता क्या है, मैंने ये बात पहले भी कहीं यहाँ दर्स में बतलाई आपको होगी कि आज आप किसी भी आमिल के पास जाएं, आप उसे कहें जी मैं यार बस कंधे भारी रहते हैं और अजीब सी कैफियत है बस, वो कहता है आपका नाम ये नाम, आपकी वालदा का नाम वो ये, फिर वो कैलकुलेट करेगा आपके ऊपर असर है। अच्छा दुनिया का कोई आमिल ऐसा नहीं है कि जो ये कहे कि आप पर असर नहीं है, वो लाएगा कहीं ना कहीं से असर। अब देखें, मैं कहता हूँ तकरीबन ये 90% सही कहते हैं कि आप पर असर है, वो सही कह रहे होते हैं। आप कहेंगे यार ये क्या बात है, मैं कहता हूँ कि वो सही इसलिए कह रहे होते हैं कि असर की दो किस्में, एक तो ये कि आप पर किसी ने जादू करवाया है, कोई दुश्मन है उसने जादू करा, ये असर हो गया आप पर। एक किसी ने जादू नहीं करवाया, हमारी अपनी हरकतों की वजह से हम पर असर हो गया। क्यों? जादू कोई करवाए या हरकतों की वजह से असर आए, दोनों तरीकों में अमल दखल शैतान का होता है। भाई कोई सिफली भी करवाता है किसी पर तो शैतान के जरिए से ये सारे मामलात करवाता है ना, असर जो होता है तो वो शैतान की वजह से होता है, वो शैतानी दखल होता है जिसकी वजह से। तो एक तो है जादू किसी ने करवाया। अब एक ऐसा आदमी भी मेरे पास आया, बिल्कुल गरीब, शक्ल सूरत के लिहाज से भी कोई ज़्यादा खूबसूरत नहीं और माली एतबार से भी कंगला, आके कहते हजरत मुझे ऐसा लगता है मेरे ऊपर किसी ने जादू करवा दिया। अब उसे पता नहीं था इधर जो आमिल बैठा हुआ है वो उल्टा जिन इसके ऊपर डालेगा। मैंने उसको कहा अच्छा जादू करवा दिया, क्यों तेरी किसी से दुश्मनी है?
कहते नहीं दुश्मनी तो नहीं है। मैं कहा इतना खूबसूरत तू है नहीं कि कोई तुझसे हसद में जादू करवाए। बाज़ दफ़ा इस तरह पढ़ना पड़ता है अगले पर ताकि उसके अंदर जो वहम का जादू है ना वो भी निकले। हम अगर ये कहें हाँ तुम्हारी आँखें ऐसी और ये दे, कभी कभी इस तरह ऊपर से भी पढ़ना पड़ता है। हमारे एक दोस्त हैं, हमारे एक जानने वाले हैं, उसकी शादी हुई ना तो एक दो हफ्ते के बाद उसकी बेगम पर असरात, बिल्कुल हालत ख़राब हो जाती और हाथ कांपने लगते, वो फौरन अपनी बेगम को ले जाता और बड़े अजीब उसके हालात होते थे और ये जनाब बड़ा परेशान। मैंने उसको कहा यार नाराज़ ना हो, एक इलाज मैं बता दूं दम। कहता है जी। मैं कहा देखें इलाज करवा रहे हैं आप अपनी, लेकिन एक इलाज कोई हनफी साहब से भी सीख लो। कहता है वो क्या? मैं कहा अब उसके ऊपर जिन आए ना या इस तरह की, तुम उल्टा ऊपर से गुस्से होना। तुम जो इस तरीके से करते हो, उसके आओ भगत करते हो, आगे पीछे होते हो, तुम ज़रा एक दिन यूँ भी करके देखना भाई, जाओ इतना टाइम नहीं है, दिमाग नहीं ख़राब करो। मैं क्या तुझे ही ले लेके फिरूंगा, तू तो मेरे लिए अजाब बनकर आ गई है। जाओ अपने अम्मा अब्बा के घर भाई, पहले इलाज करते फिर भेजते यहाँ पर। हमें क्या पता था तेरे ऊपर पहले से जादू है, ये है। शादी के अभी एक हफ्ता हुआ नहीं, दो हफ्ते तुम्हारे ड्रामे शुरू हो गए। अब यकीन करें मेरा दिया वो नुस्खा उस पर इतना चला, जब उसने हिम्मत करके इस तरह किया उसके बाद कोई जादू शादू असर नहीं। बाद में कहानी खुली कि उस लड़की की बहन ने उसे पट्टी पढ़ाई हुई थी, फर्स्ट इम्प्रेशन इज़ द लास्ट इम्प्रेशन के लिहाज से तुम अपने शौहर पर शुरू ही में इस तरह करना, वो तेरे आगे पीछे होगा, ये होगा, ग़ुलाम बनेगा, ये होगा, तो उसमें ये होगा कि वो तेरे काबू में रहेगा। लेकिन जब उसने यहाँ सिद्दीक़ अकबर मस्जिद वाला नुस्खा अपनाया तो सारे शैतान जो है ना वो जाफ़र तैयार सोसाइटी और खुरासान और नुमाइश में सारे भाग गए। मैं कहा कभी कभी ऐसा भी होता है, लेकिन ये भी ज़रूरी नहीं है, कहीं आप भी जाकर ये अमल शुरू कर दो, हो सकता है उस बेचारी पर असल वाले भी असरात हों। लेकिन कभी कभी इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखा करें, ये औरत के अंदर एक बीमारी होती है मकरजन, इसको कहते हैं मकरजन। जितना मैं इनके बारे में स्पेशलिस्ट हूँ ना, ये शायद सोच भी नहीं सकती हैं, क्योंकि इनका रोना, इनका धोना, इनके ये सब ड्रामेबाजियाँ जो है ना, ये सब कुछ होता है। दुनिया के अंदर तीन रोने वालों का एतबार ना करना। एक तो जनाब उसमें एक बुज़ुर्ग कहते हैं औरत का रोना भी है, कैसे रोकर अजीज़े मिस्र को बरगला कर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर इल्ज़ाम लगवा दिया, वो तो बच्चे ने गवाही दी तो फिर पता चल गया। तो कभी कभी ऐसे ड्रामे भी होते हैं। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ, मैं कहाँ से कहाँ निकल गया, तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि ये असरात, मैंने उसको कहा, जब उसने मुझे कहा जी मुझ पे बड़े असर है हजरत ये, मैं कहा पैसों के लिहाज से तू कंगला है, जेब में तेरे अभी 10 रुपए नहीं है, तुझे पागल है कोई तुझ पे जादू करेगा? तेरी माली पोजीशन ये है, शक्ल तेरी ऐसी है और ये है और वो है, अगला कोई फारिग बैठा हुआ है जो तेरे जैसे पे जादू करेगा? क्यों भाई, वो अगला बेवकूफ़ है ना, तेरा कोई रिश्ते का तनाजा है कि तू कहीं और करना चाहता है और वो भी वहाँ कोई करना चाहता है तो इसलिए असर ऐसी बात है? कहते नहीं, तू कोई बहुत बड़ा मालदार है, तेरा कारोबार चल रहा है कि तेरे से कोई साथ वाला दुकान वाला हसद करेगा? नहीं हूँ तो मैं बेरोजगार, शक्ल तेरी देख ऐसी है कि वो इतनी खूबसूरत है नहीं और अगला पागल तो नहीं है? मैं कहा वो असरात जो हम कहते हैं, वो कैलकुलेट करता है अमिल और कहता है जी तुझ पर ये बीमारी है ये, और कंधे आपके भारी होते होंगे। अच्छा ये भी मैं आपको बतला दूं, ये भी एक तरीका है। कभी कभी मैं भी आपको कहता हूं कि देखें आपकी ये जो शहादत की उंगली है, इस पे हल्का हल्का आपको दर्द महसूस हो रहा है या नहीं? आप सबको मैं कह रहा हूं। अब देखें आपकी तवज्जो जब यहाँ इस उंगली पे गई तो ऑटोमेटिक सारी तवज्जो हट के यहाँ आई तो हल्का हल्का कुछ कुछ महसूस हो रहा होगा आपको भी। ये होता है या नहीं होता? हम बचपन में ना वो बच्चे को कहते थे चलो तुझे सर में दर्द, उसके करीब यूं उंगली लाते नाप के और फिर यूं यूं घुमाते और फिर कहते चक्कर आ रहे हैं या नहीं आ रहे? कहते हाँ आ रहे हैं, तो वो तो वैसे ही आएंगे भाई। तो ये एक नफ्सियाती मामला भी होता है, लेकिन मैं ये कहता हूँ वो असरात हैं।
हमें नमाजों में मज़ा नहीं आ रहा होता, कंधे कभी भारी हो रहे होते हैं, कभी ये हो रहा होता है, तो भाई वो असरात पता ही क्या हैं? वो असरात हमारे अपने करतूतों के हैं। वो क्या कि मैंने कहा असरात शैतान के अमल दखल का नाम है ना। एक आदमी जब पानी खड़े होकर बग़ैर बिस्मिल्लाह के पी रहा है तो हदीस में आता है कि शैतान भी उस गिलास से पीता है। अब जब पानी शैतान का झूठा हो गया तो असरात गए या नहीं गए? सिफली हो रहा है हमारे अपनी हरकतों की वजह से हम पर या नहीं? खाना खाते हुए हमारा दस्तरखान सुन्नत के मुताबिक नहीं है, हम बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ रहे, ना आखिर में हमने खाना खाने की दुआ पढ़ी। तो जिस खाने से पहले बिस्मिल्लाह ना हो उस खाने में हदीस में आता है शैतान भी जो है वो खाना खाता है। अब शैतान के हाथ हमारी रोटी सालन पे लग रहे हैं या नहीं लग रहे? असरात आए नहीं आए? हदीस में आता है कि एक शख्स दुआ पढ़े बग़ैर बैतुल खला में जाए, शैतान उसकी शर्मगाह से खेलता है। अब बताओ जितनी देर बैठा हुआ है ये और इसने दुआ नहीं पढ़ी, शैतान तो ऊपर नीचे हर तरफ से ही हमारे ऊपर शैतान मुसल्लत है, तो बताओ ना असरात आएंगे या नहीं? एक आदमी रात को, हदीस में आता है कि जो शख्स घर पे दाखिल होते हुए बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ता, दुआ नहीं पढ़ता, शैतान भी उसके साथ उसके घर में आता है और अपन कहता है मुझे तो अब रहने की जगह मिल गई। अब बताओ पूरी रात जब हमने कोई दुआ ना पढ़ी, शैतान को हमारे साथ सोने का बिस्तर भी मिल गया, कितना मज़ा आता होगा उसको चिपक के जब हमारे साथ सोता होगा, ये तो मेरे से भी गया गोरा लल्लू है, इसको तो कुछ पता ही नहीं, इसके बिस्तर के से फ़ायदा तो मल्टीफॉर्म से मैं हासिल कर रहा हूँ। पूरी रात वो हमसे चिपका हुआ है, वॉशरूम में वो हमारे साथ चिपका हुआ है, खाने में वो हमारे साथ झूठा शरीक हो गया, उसका झूठे का वाला पानी हम पी रहे हैं, मुझे बताओ असरात होंगे या नहीं होंगे? शैतानी असरात तो आ गए हम में, ये असल हैं वो असरात। मैं कहता हूँ उस जमाने में अगर ये आमिल होते ना और सहाबी किसी से पूछते आपका क्या नाम, वो कहता अबू उबैदा बिन जर्रा, आपके वालिद का क्या, वालदा का क्या नाम, वो कहते ये, और फिर आमिल जब कैलकुलेट करता अब आमिल मुझे बताता कि किसी सहाबी पे असर है। वो इतनी मुत्तबे सुन्नत थे, वो इतने असरात नेकियों के रखते थे और इतने असरात जो है वो इन दुआओं की वजह से अपने अंदर रूहानियत के रखते थे। तो भाई चार पांच जगहों पर बिस्मिल्लाह पढ़ना ना भूलो, इंशाल्लाह टेंशन नहीं रहेगी। एक तो कपड़े बदलते हुए जब कपड़े उतारे ना तो बिस्मिल्लाह पढ़ के, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हू, ये कपड़े उतारने से पहले की दुआ है, अगर ये याद ना हो तो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अब क्या होता है कि जब आदमी कपड़े उतारता है और ये दुआ नहीं पढ़ी होती तो शैतान फिर खेलता है, लेकिन जब ये दुआ पढ़ ले या बिस्मिल्लाह पढ़ ले और जब कपड़े उतारता है तो इसको बरहना हालत में शैतान नहीं देखता, अल्लाह बीच में एक पर्दा गैबी रुस्क रख देते हैं, शैतान इसके सतर को नहीं देख सकता। कपड़े पहनते हुए, खाना खाने से पहले, पानी पीने से पहले बिस्मिल्लाह, घर पे दाखिल होने से पहले बिस्मिल्लाह और बैतुल खला में जाने से पहले औज़ु बिल्लाह। ये कोई मुश्किल काम मैं बता रहा हूँ, बहुत आसान है, इन चीज़ों का अहतमाम हो जाए फिर देखें। और फिर जिन जिन कामों में हदीस में आता है शैतान का अमल दखल हो तो उनसे बचने की कोशिश किया करें, जैसा कि अगर मिसवाक यूँ सीधी रखी जाए तो उस पर भी शैतानी असरात आ जाते हैं, इसलिए मिसवाक को यूँ खड़ा करके जो है वो रखना चाहिए। है कोई मिसवाक जेब में, यूँ खड़ी करके यूँ भी और यूँ भी कर सकते हैं, यूँ लिटा के रखना। अगर लेटी हुई रखी हुई आपने रखी हूँ लेकिन सुबह देखी कि मिसवाक यूँ सीधी लेटी हुई थी, आप उसको इस्तेमाल करने से पहले धो लें, जब धो लेंगे तो शैतानी असर ख़त्म हो जाएगा। हम लोग अमूमन अपने कपड़े को हैंगर पे या किसी जगह यूँ टांग देते हैं वो कपड़ा, ताकि इस्त्री ख़राब ना हो। तो हदीस शरीफ में जो हमें सबक मिलता है वो ये कि कपड़े को तय करने से शैतान वो कपड़े नहीं पहनता। जब पूरी रात हमारे कपड़े यूँ लटके हुए रहते हैं, एक तो ये कि आपने दरवाजे पे यूँ डाल दिए तो आधा कपड़ा दरवाजे के सेट आ गया, आधा तो ये मुड़ गया, अब शैतान इसको नहीं पहन सकता। लेकिन जब हम यूँ हैंगर करके और यूँ जब लटकाएँ तो मैं अपने साथियों से कहता हूँ कम अज़ कम दामन या पीछे से उसको थोड़ा सा यूं करके ऊपर क्लिप कर दिया करें, ताकि कपड़ा थोड़ा टेढ़ा हो जाए,
ताकि शैतान उस कपड़े को ना पहन सके, और अगर कभी यूँ गफलत हो भी जाए तो आप कपड़े पहनने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ लें, उस पर शैतान के जितने असरात होंगे वो ख़त्म हो जाएंगे। आप हम अंदाज़ा नहीं कर सकते ये अल्लाह के नाम में कितनी तासीर है। देखे ना, एक आदमी खाना खा रहा होता है, बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी होती, शैतान खा रहा है खा रहा है खा रहा है, इसको याद आया यार मैंने तो बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी, और इसने एकदम पढ़ ली बिस्मिल्लाह ही अव्वल व आखिर, शैतान फौरन उल्टी कर देता है, सारा खाना उलट देता है। इतने असरात हैं। मैंने आपको बताया था, मैं एक तहकीक पढ़ के मैंने वो तस्वीर भी देखी, चाइना के कुछ लोगों ने इस पर रिसर्च की, एक गिलास के करीब उन्होंने बिस्मिल्लाह पढ़ा, काफिर बिस्मिल्लाह पढ़ रहा है, काफिर के बिस्मिल्लाह में असर देखो, और दूसरी पर उन्होंने कुछ नहीं, और दोनों पानियों को रखा, और एक पानी जिस पे बिस्मिल्लाह पढ़ा उसे जब माइक्रोस्कोप पर देखा तो पानी के मॉलिक्यूल्स इतनी खूबसूरत शक्ल इख्तियार कर चुके थे जो इंसान के मैदे के लिए बहुत अच्छा होता है, और जिस पर उन्होंने कुछ नहीं उसके जब मॉलिक्यूल्स माइक्रोस्कोप से देखे तो वो इतनी भयानक शक्ल में थे जो इंसान के मैदे के लिए नुकसानदेह। एक ही टेम्परेचर पे उन्होंने एक केक काटा, आधा अलग रखा दूसरा अलग, एक ही माहौल एक ही टेम्परेचर में, एक के करीब लाकर उन्होंने अच्छे अल्फाज कहे, गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग कुछ भी अल्फाज थे वो भी मुझे याद नहीं, बिस्मिल्लाह उसमें नहीं, खाली अच्छे अल्फाज, और दूसरे केक के पास उन्होंने गलत अल्फाज कहे, ज़रा बुरे अल्फाज नाज़ेबा, और दोनों को एक ही टेम्परेचर पर रखा, जिस केक पीस के टुकड़े के पास उन्होंने अच्छे अल्फाज कहे वो केक काफ़ी देर तक तरोताज़ा रहा, और जिस पर बुरे असरात कहे वो केक जल्दी ख़राब हो गया, वो पीस जल्दी सड़ गया, वो पीस जल्दी ख़राब हो गया। वो ये इस पर रिसर्च कर रहे थे कि जो हम अपनी ज़बान से जो लफ्ज़ निकालते हैं इसके भी असरात हमारे माहौल पे पड़ते हैं या नहीं। तुम आज रिसर्चें कर रहे हो, और इमामुल अंबिया मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला हमारी जान भी उन पर कुर्बान हो जाए, और वो तुम्हारी रिसर्चों से पहले ये उम्मत को बता के जा रहे हैं कि अल्फाज इतने मायने रखते हैं। इसलिए इन चीज़ों का ख्याल करें, रात को सोते आयतुल कुर्सी पढ़ा करें, आखिरी क्या कहते हैं सूरह बकरा की आखिरी दो आयतें पढ़ा करें, 33-33 बार सुबहान अल्लाह, 34 बार अल्लाहु अकबर, 33 बार सुबहान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह, 34 बार अल्लाहु अकबर, इसको पढ़ा करें, और रात को सोते हुए यूँ हाथ करके तीनों आखिरी कुल 3 बार पढ़ के अपने हाथों पर फूंक कर पूरे जिस्म पे मल लिया करें। यही अमल फजर के बाद भी करें, सुन्नत है, इंसान इंशाल्लाह असरात से सहर से महफूज रहेगा। अल्लाह ताला हमें समझ अमल की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।